हेलो दोस्तों, चरण हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कॉमन कोल्ड के बारे में, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, जो कि परिवार के किसी न किसी सदस्य को अक्सर होता रहता है। दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हमने इस वीडियो में कॉमन कोल्ड के पूरे ट्रीटमेंट के बारे में बात किया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम कॉमन कोल्ड के कारण को समझ लेते हैं। ये अक्सर होता क्यों है? दोस्तों, सबसे पहला कारण यह है कि यह एक वायरल इन्फेक्शन है, जो कि एक से दूसरे में फैलता रहता है। और दूसरा कारण है एटमॉस्फेयर चेंजिंग, यानी जब मौसम में बदलाव होता है तब भी ऐसी परेशानियां होती रहती हैं। और तीसरा कारण है कुछ लोगों को खाने पीने की जो टाइमिंग है उसमें अगर फेरबदल हो जाता है तब भी ऐसी परेशानियां हो जाती। अब दोस्तों, इसके लक्षण को समझते हैं कि इस परेशानी में कौन कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। जैसे नंबर 1 पर है नाक बहना, यानी नाक से पानी निकलना, बुखार रहना, गले में खराश हो जाना, खांसी आना, पूरे बदन में दर्द होना और अटपटा सा लगना जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। अगर ऐसे लक्षण आपको किसी को अगर दिखाई दे तो समझ लीजिए कि उनको कॉमन कोल्ड की परेशानी हुई है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं अब इसके ट्रीटमेंट के बारे में, यानी कौन कौन सी मेडिसिन हमें यूज करनी है। नंबर 1 पर है सिफोडॉक्सिम 200 mg, यानी मोनोसेफ 200 mg। एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम इसे देना होता है। नंबर दूसरे पर है एसिक्लोफेनेक पैरासीटामॉल, यानी एसिक्लोफेनेक 100 mg, पैरासीटामॉल 325 mg, जैसे 0 पी। एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम इसे देना होता है। नंबर तीसरे पे है एंटी एलर्जिक टैबलेट, जैसे मॉन्टिल्यूकास लीवोसिटर्जिन, यानी कि मॉन्टियर। इस टैबलेट को 24 घंटे में एक बार, यानी रात में सोने के टाइम देना होता है। चौथी दवा है रंटिडीन 150 mg, यानी यसीलाक 150 mg। एक टैबलेट सुबह एक टैबलेट शाम देना होता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है तो कोई एक खांसी की सिरप आप दे सकते हैं। आप कौन से खांसी का सिरप दें, अगर ये जानना है तो इसके लिए मैंने एक खांसी की सिरप पे स्पेशल वीडियो बनाई है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उसके देख सकते हैं। दोस्तों, मैंने ऊपर जितने भी ट्रीटमेंट बताए हैं, इस ट्रीटमेंट से लगभग 95% पेशेंट 2 से 3 दिनों में पूर्णतः ठीक हो जाते हैं। अगर इतना ट्रीटमेंट करने के बाद भी आपको रिस्पांस नहीं मिल रहा है तो किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर को दिखा करके अपना टेस्ट अवश्य करवाएं, क्योंकि हो सकता है कोरोना वायरस के लक्षण भी सेम ही होते हैं, या अदर किसी प्रकार की एलर्जिक प्रॉब्लम में भी लक्षण ऐसे दिखाई देते हैं। तो इसका इलाज बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं करना है, 2 से 3 दिनों तक इसका ट्रीटमेंट करें। अगर इससे रिस्पांस नहीं मिलता है तो किसी अच्छे डॉक्टर से संपर्क करें। एक बात और दोस्तों, ये सारे ट्रीटमेंट आप किसी डॉक्टर के देख रेख में ही करें। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इंफॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं आपको किस टॉपिक पे वीडियो बनानी है। दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।